बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, सेहत की अहम टिप के हवाले से आपको सैलाब से मुतल्लिक बताता चलूँ कि सैलाबी पानी में अगर आप फंस गए हैं और आपके पास गाड़ी है तो गाड़ी को फ़ौरन रोक दें और पैदल किसी बुलंद मुकाम और महफूज मकाम की तरफ चले जाएं। दोस्तों, मैं वसीम अनवर, वसीम टिप्स फॉर हेल्थ की तरफ से आज आपके साथ शेयर करना चाहूँगा सैलाब से बचाव के लिए चंद ज़रूरी और अहम इक़दाम। दोस्तों, सबसे पहला नंबर तो ये है कि आप ख़बरों पर नज़र रखें। दोस्तों, अगर महकमा मौसमियात की जानिब से सैलाब की वार्निंग जारी की जाए तो गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर निकलने से गुरेज करें। इसके अलावा दोस्तों, आपको बताता चलूँ कि सैलाब की सूरत में जल्द अज जल्द किसी बुलंद और महफूज जगह पर मुंतकिल हो जाएं, जैसा कि किसी पहाड़ी इलाका या ऊंची इमारत की छत पर। दोस्तों, पानी से दूर रहें। सैलाब के पानी में हरगिज़ कदम न रखें, क्योंकि बहते हुए पानी की ताकत का अंदाज़ा लगाना नहायत मुश्किल होता है और 6 इंच का बहता हुआ पानी भी आपको बहा कर ले जा सकता है। दोस्तों, सैलाबी रेले से बचने के हवाले से आपको बताता चलूं कि बच्चों और पालतू जानवरों को महफूज रखें और इस हवाले से कोशिश करें कि क़ब्ल अज़ वक्त बच्चों और पालतू जानवरों को सैलाबी पानी से दूर रखें और उन्हें किसी महफूज जगह पर ले जाएं। दोस्तों, खाने पीने की चीज़ों के हवाले से आपको बताता चलूँ, अगर सैलाब की सूरत हाल का ख़तरा हो तो खाने पीने की खुश्क अशिया, पीने का साफ़ पानी और ज़रूरी अद्वियात का ज़ख़ीरा कर लें। याद रखें, किसी भी एमरजेंसी की सूरत में पुरसकून रहना सबसे अहम है। दोस्तों, उम्मीद है कि ये मालूमात आपके लिए फ़ायदेमंद रही होगी। हमारी इस मालूमात को दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर।